तो दोस्तों स्नेक वीडियो का नया ट्रिक आ चुका है। नया ट्रिक ये है कि आप इससे ज़्यादातर पैसे कमा सकते हैं। अब ज़्यादा करना क्या है, अपने स्नेक वीडियो को डिलीट करना है और यहाँ पर आपने फिर से डाउनलोड करना है और यहाँ पे मोटिवेशनल पर करके आप वन सेलेक्ट कंटिन्यू करना है। और यहाँ पर कंटिन्यू करने के बाद आपने सिंपली जो है इसको चला लेना है। इसको चलाने के बाद दोस्तों इस तरह आपने इसको स्टॉप कर लेना है। इसे स्टॉप करने के बाद आपने हर वीडियो को सिर्फ लाइक करना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको लाइक करने पर 1 रुपया ज़रूर मिलेगा हर वीडियो को लाइक करने में। तो दोस्तों ट्रिक पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर।